श्री गुरु ग्रंथ साहब रामकली महला पंजवा। दर्शन को जाइए कुर्बानो, चरण कमल हृदय तरि त्यानो। तूरी संतन की मस्त की लाई, जन्म जन्म की दुर्मति मलु जाई। जिसु पेटत मिट अभिमानो, पार ब्रह्मो सब नदरी आवे। करी कृपा पूरन भगवान। परमात्मा हरि के दर्शन कर पर कुर्बान जाओ। उनके चरण कमल का ध्यान करो। संतों की चरण झूली धूली को मस्तक पर लगाओ। दर्शन को जाइए कुर्बानो, चरण कमल हृदय तरि त्यानो। तोरी संतन की मस्तक लाई। इससे जन्म जन्म के दुष्कर्म की मलिनता दूर हो जाती है, जन्म जन्म की दुर्मति मलु जाई। जिसके मिलन से जीव के अहंकार का नाश होता है, वह पर ब्रह्म अपनी ही कृपा से साक्षात्कृत हो जाता है। जिसु पेटत मिन अभिमानो, पार ब्रह्म सभी नद्रु आवे। करी कृपा पूर्ण भगवान। गुर की कीर्ति जपिए हरि नाऊं, गुर की भक्ति सदा गुण गाऊं। गुर की श्रुति निकट करी जानूं, गुर का शब्दों सती करी मानूं। गुरु का यश इसी में है कि हम हरि नाम का जाप करें। गुरु की कीर्ति जपिए हरि नाम। गुरु की भक्ति परमात्मा के गुणगान में है, हरि के गुणगान में है। गुरु की स्मृति परमात्मा हरि को अंग संग जानने में है, और गुरु के उपदेशों को निश्चय पूर्वक मान लेने में ही गुरु का सम्मान है। गुरु की भक्ति सदा गुण गाऊं, गुरु की श्रुति निकटी करी जानूं। गुरु का शब्दों सती करी मानूं। गुरु वचनी संसारी सुख दुख, कदे न व्यापे तृष्णा भुख। मन संतोष शब्दी गुर राजे, जपी गोविंद परदेश सभी काजे। गुरु के उपदेश के द्वारा सुख दुख के भाव एक समान महसूस होते हैं। गुरु की शरण लेने से तृष्णा और भूख शमित हो जाते हैं। गुरु वचनी संसरी सुख दुख, कदे न व्यापे तृष्णा भुख। और मन में गुरु का शब्द स्थिर हो जाने से संतोष प्राप्त होता है। गोविंद का नाम जपने से, श्री कृष्ण का नाम जपने से जीव के सब पर्दे ढक जाते हैं। मनी संतों को शब्दों गुर राजे, जपी गोविंदो पर्दे सभी काजे। गुरु ही परमेश्वर है, गुरु ही इंद्रियातीत है। गुरु दाता दयालु और क्षमाशील है। गुरु परमेश्वर गुरु गोविंद, गुरु दाता दयाल बख्शिंद। गुरु चरनी का जा कामन लागा, नानक दान तिसु पूर्ण पागा। गुरु नानक जी कहते हैं कि जिन जीवों का मन गुरु के चरणों में लग जाता है, वह बड़े भाग्यशाली होते हैं। रामकली महला पंजवा। जिसु परवासे विचरी पवन, मूड मगध तेरा संगी कवन। रामु संगी तिसु गति नहीं जानी, पंच बंटवारे से मीत करी मानी। सो करु सेमी जितु उदरई मित, गुण गोविंद रवियई दिन राति। साध संगी करी मन की प्रीति। हे मोर जीवात्मा, तू किसके भरोसे जगत में विचरण करता है? किसु परवाह से विचरी पवन। तेरा संगी कौन है? राम सदा तुम्हारे अंग संग है, किंतु तुम्हें उसकी स्थिति को जाना ही नहीं। और काम क्रोध आदि 5 चोर थे, उन्हें तुम मित्र मानते रहे। मूड मुगद तेरा जी संगी कवन, रामो संगी तिस गति नहीं जानी।
पंच बंटवारे से मित करी जमानी। है मित्र, उस प्रभु हरि की सेवा करो जिसकी कृपा से तुम्हारा उद्धार हो सकता है। प्रभु के गुणों को दिन रात स्मरण करो और संतों की संगति में मन की प्रीति लगाओ, इसी में मुक्ति नीत है। जो करु सेवी जितु उद्री मित, गुण गोविंद रवि दिन राति, साध संगी करी मन की प्रीत। जन्मो बिहानो अहंकारी अरुवादी, तृप्ति न आवे भिख्या सादी। परमत परमत महा दुख पाया, तरी न जाए दुतर माया। कामी न आवे सो कार कमावे, आपी बीजी आपी ही खावे। राखन को दूसर नहीं कोई, तऊ निस्तरे जम कृपा हुई। प्राय जीवों का समूचा जीवन वाद विवाद और अहंकार में बीत जाता है। उन्हें विषय विकारों के स्वाद में तृप्ति नहीं मिलती, इधर उधर भटकते हुए दुख पाते हैं और दुस्तर माया की नदी को पार करने में असमर्थ रहते हैं। परमत परमत मां दुख पाया, तरी न जाई दुस्तर माया। जिस कार्य के लिए जीव को रोका जाता है वही कार्य वो करता है। अपने ही प्रारब्ध कर्मों का फल वह भोगता है, कोई दूसरा उसका रक्षक नहीं हो सकता है। उसका उद्धार तभी संभव होता है जब स्वयं प्रभु हरि उस पर कृपा करते हैं। आपी बीजी आपी ही खावे, राखन को दुस्तर नहीं कोई, तव निस्तारे जो कृपा हुई। हे परमात्मा जी, तुम्हारा नाम पतितों को भी पवित्र कर देता है। पतित पुनीत प्रभ तेरो नाम, अपने दास को उसी नाम का दान दो। गुरु नानक ने तुम्हारी शरण ग्रहण की है, कृपा करके उसे परम गति प्रदान करो। पतित पुनीत सब तेरो नामो, अपनो दास को कीजे दानो। करी कृपा प्रभ गति करी मेरी, सन्नी गही नानक प्रभ तेरी। रामकली महला पंजवा। एह लोके सुख पाया, नहीं पेटत धर्म राया। हरि दरगाह शोभावंत, फुनि गर्भी नहीं वसंत। जानी संत की मित्राई, करी कृपा दीनो हरि नामा। पूर्वी संजोगी मिलाई। जिस जीव ने प्रभु हरि का नाम जपा है उसे इस लोक में सुख प्राप्त होता है। धर्मराज के यहाँ उसका हिसाब किताब मिट जाता है। वह हरि के दरबार में शोभा पाता है और कभी दोबारा संसार में जन्म नहीं लेता है। ई लोके सुख पाया, नहीं पेटत धर्म राया। हरि दरगाह शोभावंत, फुनि गर्भी नहीं विसंत। संतों की मित्रता इसी में निहित है कि पूर्व कर्मों के कारण उनसे मेल होता है और वे कृपा करके जीव को हरि नाम में एकाग्र कर देते हैं। जानी संत की मित्राई, करी कृपा दीनो हरि नामा। पूर्वी संजोगी मिलाई। ये सौभाग्यशाली संयोग धन्य है जिससे गुरु के चरणों में चित्त लीन हो जाता है। गुरु के चरणी चित लागा, तनी तनी संजोगो संभागा। संतों की चरण धूलि माथे पर लगी है और मेरे सब दुख पाप दूर हो गए। संत की तूरी लागी मेरे माथे, किलविख दुख सगले मेरे लाथे। साध की सचो टहल कमानी,
तब होए मन शुद्ध परानी, जन का सफल दर्शु मिठा, जन का सफल दर्शु डिठा, नाम प्रभु का कट कट बुठा। संतों की सेवा सच्चा कर्म है, इससे प्राणी का मन शुद्ध होता है। साध की सच्चू टहल कमानी, सेवक को सर्व फलदायी दर्शन प्राप्त होता है और परमात्मा हरि का नाम घट घट में बसा है। सब दुख क्लेश दूर हुए हैं, जीव अपने उद्गम में प्रविष्ट हो गया है। परमात्मा का अनुपम रूप प्रकट हुआ है जो अपने जीवों को क्षमा दान देता है। मिटाने सभी करी क्लेशा, जिसते उपजे तिसु में परवेश, प्रगटे आनप गोविंद, प्रभ पूरे नानक बख्शंद। रामकली महला पंजवा। गौ को चारे सादुलू, कोड़ी का लख हुआ मुलू, बकरी को अस्थि प्रतिपाले, अपना प्रभ नदरी निहाले, कृपा निधान प्रीतम प्रभ मेरे, बनी न साको बहु गुण तेरे। ये पद उलटवासी के रूप में लिखा गया है। यहाँ माया और मन किस प्रकार आत्मा को भरमाते हैं इसका चित्रण है। गाय को सिंह चिरा रहा है, अर्थात अहंकार रूपी सिंह अब निर्मल शक्ति बन करके इंद्रियों रूपी गायों को चिराता है। अब इंद्रियां कुमार पर नहीं जाती बल्कि सहायक होती हैं। शीर का मोल जहां पहले कोड़ी था अब लाखों हो गया है। बकरी की पालना हाथी कर रहा है, अर्थात मन रूपी हाथी अब विकार रूपी बकरी का पालन करता है। ये सब परिवर्तन तभी आते हैं जब प्रभु हरि स्वयं कृपा दृष्टि करते हैं। अपना प्रभु नदरी निहाले, कृपा निदान प्रीतम प्रभ मेरे, बर्री न सको बहु गुण तेरे। है मेरे प्रीतम, तुम दया और करुणा के भंडार हो। मैं तुम्हारे अनंत गुणों का बखान नहीं कर सकता। सामने दिखाई देने वाला मांस भी बिल्ली नहीं खाती, अर्थात विषय रूपी मांस तृष्णा रूपी बिल्ली स्वीकार नहीं करती। पर सिद्ध कसाई ने अब छुरी फेंक दी है, अर्थात क्रोध रूपी कसाई अब दूसरी के गले नहीं काटता। स्वयं सब कुछ करने वाला प्रभु हृदय में आ बसा है, इसलिए अब फंसी हुई मछली का जाल भी टूट गया है। यहाँ फंसी हुई मछली जीव को कहा गया है। दिसत मासू न खाई बिलाई, महा कसादी छुरी सटी पाई, करन हार प्रभु हृदय बुट्ठा, फाथी मछली का जाला टूटा। लकड़ी की तरह सूखा हुआ हृदय अब हरित और कोमल हो गया है और ऊंचे मरुस्थल में भी कमल खिल गए हैं, अर्थात हृदय रूपी मरुस्थल में आत्मा रूपी कमल खिल गए हैं। सतगुरु ने कृपा करके तृष्णा रूपी अग्नि शमित कर दी है और जीव को अपनी सेवा में अपना लिया। सूखे कासट हरे चलोल, उच्चे थली फुल्ले कमल अनूप, अग्नि निवारी सतगुर देव, सेवकु अपनी लायो सेव। परमात्मा कृतघ्न जीवों को भी उद्धार करता है, क्योंकि वह सदा सर्वदा सब पर दया करने वाले हैं। गुरु नानक जी कहते हैं कि उसी प्रभु हरि के चरण कमलों की शरण लेता हूँ जो सदा संत जनों के साई बनते हैं।
अकीरत कना का करे उदारू, प्रभु मेरा है सदा दयारू। संत जना का सदा सहाई, चरण कमल नानक सरनाई। रामकली महला पंजवा। पंच सिद्ध राखे प्रभ मारे, 10 बिगियाड़ी लई निवारी। तिन्नी आवरत की चुक्की केर, साध संगी चुक्के पैप फेर। सिमरी सिमरी जीवा गोबिंद, करी कृपा राख्यो दासु अपना। सदा सदा साचा बख्शिंद। संतों की संगति पा जाने से परमात्मा हरि की ऐसी कृपा होती है कि सिंह की तरह मनुष्य को खा जाने वाले काम क्रोध आदि 5 विकार दूर हो जाते हैं। बाधित रूपी 10 इंद्रियां वश में हो जाती हैं और तीनों गुणों का संचार चक्र सदा के लिए टूट जाता है। संतों की संगति में हर प्रकार का भय दूर हो जाता है। सिमर सिमर जीवा गोबिंद, करी कृपा राख्यो दासु अपना। सदा सदा साचा बख्शिंद। ऐ जीव तो सदा गोविंद प्रभु श्री कृष्ण प्रभु का सिमरन कर। उसी कृपालु परमात्मा की कृपा से सेवकों की रक्षा हो सकती है। उसी की कृपा से पापों के सुमेरु पर्वत भी घास की तरह जल जाते हैं। ये तभी संभव हो सका जब सेवकों ने प्रभु हरि का नाम जपा और उसके चरणों की शरण ली। दाची गे त्रिन पाप समेर, जपी जपी नाम पूजे प्रभ पेर। अनद रूप प्रगट्यो सब थानी, प्रेम भक्ति जोरी सुखी मानी। सब जीव के लिए आनंद प्रकट हो गया और उसे प्रेम भक्ति में संलग्न होने से चिर सुख की प्राप्ति हुई। प्रभु कृपा से जीव संसार सागर को छोटे से गड्ढे की तरह आसानी से पार हो गया। उसे किसी प्रकार का खेद शोक या संताप नहीं रह गया। परमात्मा रूपी सिंधु सरीवर शरीर रूपी घट में समाया। परमात्मा रूपी सिंधु क्षीर रूपी घट में समाया है, किंतु उस परमात्मा हरि के लिए इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं। सागरो तारिया बाछर खोज, खेदू न पायो न फुनी रोज। सिंधु समायो कटके माई, करनहार को किछु आश्चर्य नाई। यदि परमात्मा हरि से मेरा बंधन टूट जाएंगे तो पाताल में जा गिरूंगा, किंतु यदि तुम स्वयं कृपा करके मुझे सहारा दोगे तो निहाल हो जाऊंगा। जब छुट्टो तऊ जाई पैताल, जब काडियो तऊ नदरी निहाल। गुरु नानक जी कहते हैं, यद्यपि पाप पुण्य अपने वश की बात नहीं है, तो भी रस ले ले करके मैं इस परमात्मा हरि के गुण गाता हूं। पाप पुण्य हमरे वसी नाई, रस की नानक गुण माई। रामकली महला पंजवा। ना तनु तेरा ना तन मन मोहि तोही, ना तनु तेरा ना मनु तोही। मानिया मोहि व्यापया तोही, कुदम करेगा डर जो छेल। अचिंतु जालो कालू चक्रु पेल। हरि चरण कमल सरनाई मना, राम नामो जपी संगी सहाई। गुरमुख पामी साचु कना। हे जीव, ना ये तन तुम्हारा है
और ना ही मन तुम्हारे वश में है। ना तनु तेरा ना मनु तो ही, चारों ओर माया मोह के कारण तुम छल कपट में फंसे हुए हो। माया मोही व्याप्या धोही। जिस प्रकार भेड़ के साथ उसका बच्चा कलौल करता है और अकस्मात ही अनजाने में जाल रूपी मृत्यु में फंस जाता है, ठीक उसी प्रकार मनुष्य भी अपने कर्म को नहीं पहचानता और अकस्मात मारा जाता है। कदम करेगा डर जीव छैल, अचिंतो जासु कालो चक्रो पैल। इसलिए हे मन, हरि के चरण कमलों की शरण में रो, राम नाम का जाप करो और गुरु की कृपा से सच्चे नाम का धन प्राप्त करो। हरि चरण कमल सरनाई मना, राम नामो जपी जपी सहाई, गुरमुखी पामी साचू कना। उन्ने काज न होवत पूरे, कामी क्रोधी मदी सदी चूरे, करे बेकार जीरे के ताई, गाफल संगी ना तसवा जाई। अधूरे कार्य तब तक पूर्ण नहीं होते काम क्रोध लोभ आदि में व्यक्ति जब तक संतप्त रहता है, जीवन की खातिर अनेक विकार अपना लेता है और जरा भी संतों की संगति में नहीं जाता है, जब तक उसके सत्कर्मी के कारण गुरु की कृपा उस पर नहीं हो जाती। लोगों के साथ ऐसा जीव द्रोह करता है, छल कपट करता है और कोड़ी कोड़ी के लिए सिर में खाक डलवाता है, अर्थात बदनाम होता है। जिसने इस संसार में इसे जन्म दिया है उसको भी याद नहीं करता और झूठे लोभ में पड़ा दुखों को सहन करता रहता है। तरत तो अनेक छल जाने, कौड़ी कौड़ी को खाको सिर छाने, जिन्नी दिया तिसे न चेते मूली, मिथरा लोभु न उतरे सुलू। पार ब्रह्म जब भय दयाल, इह मन होया सादरवाल, हसत कमल लड़ी लीनो लाई, नानक साचे साची समान। जब पर ब्रह्म की कृपा होती है तो ये मन अपने आप संतों की चरण धूलि बन जाता है। गुरु नानक जी कहते हैं कि तब वह परमात्मा का दामन थामता है और सत्य में ही समा जाता है। हसत कमल लड़ी लीनो लाई, नानक साचे साची समाई। रामकली महला पंजवा। राजा राम की सरनाई, निर्भो भय गोविंद गुण गावत, साध संगी दुख उपजाई। जाके राम वसे मन माई, सो जन दुतरो पेखत नाई, सगले काज सवारे अपने, हरि हरि नामो रसन नित जपने। प्रभु राम की शरण लो, राजा राम की शरण लो, उसके गुण गाते हुए सब दुखों का नाश हो जाता है। उस गोविंद का नाम लो, उस श्री कृष्ण का नाम लो, जिसका नाम लेने से जीवन निर्भय पद को प्राप्त कर लेता है। राजा राम की सरनाई, निर्भो भय गोविंद गुण गावत, साध संगी दुख जाए। साधु संगति के में जीवन निर्भय पद को प्राप्त हो जाता है। जो राम नाम का जाप करता है, गोविंद के गुण गाता है। जिस जीव के मन में स्वयं परमात्मा हरि परमात्मा राम निवास करता है, उसे कभी संसार सागर
से पार उतरने में कठिनाई नहीं होती। जाके रामू वसे मन माई, सो जन दुतरो पेकत नाई। जो जीव नित्य अपनी जिहा से परमात्मा हरि का नाम जपता है, उसके सब कार्य अपने आप संवर जाते हैं। सगले काज सवारे अपने, हरि हरि नामो रसन नित जपने। जिसके मस्तकी हाथ गुर तरे, सो दासों देसा काय करे। जन्म मरण की चूके कानी, पूरे गुर ऊपर कुर्बान। जिसके सिर पर गुरु का हाथ होता है, वह सेवक कोई चिंता नहीं करता है, अर्थात वह चिंताओं से मुक्त हो जाता है। उसके जन्म मरण की परवशता दूर हो जाती है और वह नित्य अपने गुरु पर न्यौछावर होता है। जन्म मरण की चुकी कहानी, पूरे गुरु ऊपर कुर्बान। गुर परमेश्वर पेटी निहाल, सो दर्शनो पाए जिसु होई दयालु। पार ब्रह्म जिसु कृपा करे, साध संगी को पाऊ जल तरे। गुरु परमात्मा से मिला करके जीव को निहाल कर देता है। जिस पर वह दया करता है उसे दर्शन प्राप्त होते हैं। जिस जीव पर ब्रह्म की कृपा होती है, वह संतों की संगति में रह करके संसार सागर से पार हो जाता है। पार ब्रह्म जिस कृपा करे, साध संगी सो पाऊ जलू तरे। अमर तो पीवूं साध प्यारे, मुख उज्जल साचे दरबारे। अनद करूं तजी सगल विकार, नानक हरि जापी उतरो पारी। हे साधु जीवात्माओं, नाम रूपी अमृत का पान करो। हरि नाम जपो, राम नाम जपो, कृष्ण नाम जपो। इससे तुम्हारा सुख मुख उज्जवल होगा और सच्चे दरबार में प्रतिष्ठा मिलेगी। अमर तो पीहूं साध प्यारे, मुख उज्जवल साचे दरबारी। सब प्रकार के विकारों का त्याग कर ऐसा जीव आनंद मग्न होगा और गुरु नानक जी के मत के अनुसार प्रभु हरि नाम का जाप करके भव जल से पार उतर जाएगा। आनंद करो तजी सकल विकार, नानक हरि जापी उतरहु पारी।